हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। दिस इज़ समीर एंड यू आर वाचिंग MSQ व्लॉग्स। तो गाइस, हम लोग यहाँ पर आज यहाँ के अगवान गोट फार्म की फीड का वीडियो शूट करने जा रहे हैं कि ये बकरों को क्या फीड देते हैं और क्या है इनके बकरों की तंदुरुस्ती का राज। ठीक है, ये जो हम लोगों ने सामने निकाला है ये छोड़ा बहुत ही निकाला है। दवाइयाँ इसमें हम लोगों ने इंक्लूड नहीं की, कुछ भी नहीं किया है। दवाइयाँ तो काफ़ी होती है, इंजेक्शन बहुत होते हैं, लेकिन हमने जो मोटा मोटी लोगों को नॉर्मल मालूम होता है वही चीज़ें बाहर निकाली है और वही हम लोग अभी इस वीडियो में शूट करेंगे और आप लोगों को नॉलेज देंगे इंशाल्लाह। जितना हो सकेगा जो सही इन्फॉर्मेशन है वो हम लोग आप तक पहुंचाएंगे। अगर इनकेस कुछ गलत होता है तो आप हमको कमेंट बॉक्स में करेक्ट कर देना, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम भाई। क्या बोलते हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह भाई। तो ये राजस्थान से मैं तो आ गया, कल ही आ गया। कल मतलब कल जुमेरात था ना, जुम्मा है, हम लोग शूट कर रहे हैं, जुम्मा का दिन है। जुमेरात की बारिश है? बारिश तो इतनी नहीं है, आराम है, थोड़ा थोड़ा हल्की फुल्की। बम्बई जैसी बारिश कहाँ होती है? बम्बई में हाँ। तो अशरफ भाई, ये वीडियो में हम लोग क्या दिखाने वाले हैं? ये वीडियो में अपन दिखाएंगे भाई बकरों का खुराक दिखाएंगे, बकरों की खुराक। ठीक है, रीज़न क्या है खुराक दिखाने का? क्योंकि लोगों को तो पता ही है, लोगों को पता है, लेकिन रीज़न ये है समीर भाई कि अगर अपने को कोई अगर अपने बकरा पालने के लिए पलाई पे रखता है और वो अपने को हर महीना पेमेंट कर रहा है बकरी की, तो उसको पता होना चाहिए कि मेरा बकरा वहाँ क्या खा रहा है। एग्जैक्टली इसीलिए हम लोग ये वीडियो शूट कर रहे हैं। फोन में बोल दूं मैं तुम्हारे बकरे को ये दे रहा हूँ वो दे रहा हूँ, लेकिन मुझे दिखाना भी जरूरी है कि मैं आपके बकरों को क्या दे रहा हूं। असल में दे भी रहा हूँ कि नहीं दे रहा हूँ। हाँ ठीक है, तो हम लोग शुरुआत कहाँ से करने वाले हैं? शुरुआत अपने हरी पत्ती से करते हैं। दिन की शुरुआत भी हरी पत्ती से होती है बकरों की। हाँ। और वीडियो में भी शुरुआत हरी पत्ती से करेंगे। हरी पत्ती से ठीक है, एक बता दूं मैं, मेरे पीछे हरी पत्ती का टेम्पो खड़ा है पूरा, ये देखे, ये अभी आया है और हम लोग वीडियो शूट कर रहे थे तो भाई को थोड़ा सा 10 मिनट का टाइम लिया हम लोगों ने। हाँ। ये हमारे मुश्ताक भाई है। हाँ। जो हमारे बहुत करीबी दोस्त है माशाल्लाह, ये वहाँ से आया ये टेम्पो। और इंशाल्लाह मुश्ताक भाई भी आएंगे, उनको पता चल गया है कि मैं यहाँ पर हूँ तो वो भी आएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं हम लोग हरी पत्ती से, है ना अशरफ भाई? सुबह जो है ना ये अपन हरी पत्ती देते हैं, ये डबल फिल्टर है, डबल फिल्टर हरी पत्ती आएगी ना, कांडी आएगी। ओके, जैसे कांटे रहते हैं लेकिन वो बकरे खा जाते हैं। बकरे खाते हैं ना, वेस्टेज कुछ भी नहीं निकलता है भाई। आप देख सकते हैं एकदम इसके अंदर मट्टी रहेगी नहीं, ऐसा नहीं कि दिखाने के लिए अपन ने रखे। मट्टी होती तो धुलती थी। हाँ, वो धूल गाड़ी में से गोनी चाहिए तो उतार के अपन चेक करवा सकते हैं। ये सुबह में अपन ये देते हैं, इसके बाद में ये पानी चलता है, पानी डालते हैं इसके 11 बजे पानी चलता है और 9 बजे फीड दे देते हैं सुबह। ओके, के बाद में दोपहर में जो है ना 2-2:30 बजे अपन इसको गवार का भूसा देते हैं। गवार का भूसा ठंडा है वो हिसाब से फिर इसको ये दे देते हैं। गवार भूसा भी रहता है, कभी तुअर भूसा भी रहता है, ऐसा इसका फिक्स नहीं है, जो भी रहे। ओके, तुअर भूसा या गवार भूसा सही है। और बाकी दोपहर के टाइम में जब 4:30-5 बजता है तो मैं अपना ये ग्रेजिंग के लिए छोड़ता हूँ बकरों। ग्रेजिंग के लिए मतलब बकरों को बाहर छोड़ते हैं या गार्डन में? गेट के उस तरफ में पूरा अपना घास है, आम के पेड़ है, गेट खोल देते हैं, बकरे अंदर जाके नेचुरल ग्रेजिंग कर लेते हैं, वो सब खाते हैं। बाद में शाम को 7:30 से 8 बजे ये अपन उसको मिक्स दाना देते हैं। कितने मिक्सचर है इसके अंदर? इसके अंदर अभी फिलहाल तो 5 है। गेहूं है, जौ है, मकाई है और बाजरी है। इसमें चना भी होता है? इसके अंदर चना भी रहता है, लेकिन अभी चना नहीं दे रहा हूँ क्योंकि अभी नए बकरे जो भी आ रहे हैं ना भाई, ओके, तो चना हजम नहीं कर पा रहे और जुलाब हो जा रहा है उनको। अच्छा, हाँ, ऐसा तो चना अपन चलाएंगे लेकिन 1 महीने के बाद में, 1 महीने के बाद चलाएंगे। और ये डालने के बाद में फिर जब पानी पिलाया जाता है रात में 8:30 बजे तो हरी पत्ती डाल के ट्रे में छोड़ देते हैं। सही है। टोटल 4 टाइम फीडिंग होती है अपने यहाँ पर माशाल्लाह। और उसके बाद क्या है? लीवर के लिए अपने लीवर टॉनिक है। ओके, ये वाला ये हफ्ते में 3 दिन चलाते हैं। ये लीवर टॉनिक है, लीवर टॉनिक ली 52 जिसको बोलते हैं, ये बहुत कॉमन है, लोगों को पता है। और ये अच्छा भी आता है, बकरे शौक से पानी में मिला के दो तो पीते भी है माशाल्लाह, और दो तो भी पीते हैं। और ब्रूटन मेरे पास खत्म हो गया, वो भूख के लिए वो भी देता हूँ मैं, कोई बकरा नहीं खा रहा है तो ओके वो भी देता हूँ। ब्रूटन आप देते हो? हाँ। ये ऑस्टोवेट भी बहुत नाम सुना है, इसका क्या रोल रहता है? ये मेरे बकरों को तो काम आता ही है समीर भाई, लेकिन इसकी एक खासियत ये है कि जो अपने पास ब्रीडिंग सेटअप है, अपन बकरी पालते हैं। बराबर,
उसके लिए बहुत अच्छा है। दूध इससे अच्छा आता है, बकरी फ्रेश रहती है, अच्छी चमकदार रहती है बकरी। अच्छा। और इसका जो दूध इससे निकलता है, बकरी जो बच्चे जो पीते हैं दूध, तो बच्चे की सेहत में भी उससे मतलब इसके थ्रू दूध होता भी अच्छा है और दूध अच्छा, मतलब क्वालिटी भी अच्छी हो जाती है। क्वालिटी वाला तो जो बच्चा पीता है तो बच्चा बनता भी है अच्छा। ओके, ये है हिमालय बत्तीसा, मोस्ट फेमस है, बहुत लोगों सभी को पता है इसके बारे में। ये हैस्टर का ये क्या है? हैस्टर जो है ना, ये भी देते हैं अपन, जो ऐसा कोई बकरी कमजोर है या कोई बकरा कमजोर है तो ये भी देते हैं उसको। तो कमजोरी मतलब किस टाइप की कमजोरी? बकरा खा नहीं रहा है, बकरी खा नहीं रही है, तो ये उसके लिए है। ये बहुत कम यानी चलाते हैं। जिसको ये बात का पता नहीं हो उसका स्क्रीनशॉट लेते रहे ताकि आप लोग जाके दिखा सके। ये किस चीज से कमजोरी में काम आता है? मतलब ये समझो बकरी बच्चा डाली है अभी, ओके, कमजोर है, हल्का फुल्की सुस्त रहती है, खाना कम उठा रही है, तो उसके लिए बहुत अच्छी चीज है। बहुत बढ़िया, सही। इसके बाद क्या ये डाइजेशन जैसा दिख रहा है, जैसे हम लोग पीते हैं? तो डाइजेशन के लिए है। कोई अगर भी किसी को गैस वगैरह हो गया, लाइट थोड़ा सा उधर, बच्चा दूध ज्यादा पी लेता है, कोई बकरी अगर ज्यादा खा ली तो ये उसके लिए है। ये भी बहुत तो ये डाइजेशन के लिए, जैसे हम लोग इंसान लोग डाइजेशन हो गया, जेलोसिल हो गया, वैसा ये है। सब तो है ही, लेकिन ये क्या, ये अगर किसी को नहीं हुआ तो ये उससे ज्यादा फायदा होता है। ओके, एक इंजेक्शन भी है शायद इसमें। ये तो हाईटेक इंजेक्शन है। हाईटेक भी नए बकरे आते हैं अपने पास तो उसको ये दे के उसके बाद में अपन अपने वाड़े में एंट्री करवाते हैं। ओके, जो भी बाहर से आते हैं तो ये इंजेक्शन से फायदा रहता है कि बकरा राजस्थान से आ रहा है, भोपाल से आ रहा है, कहीं से भी आ रहा है, ओके, तो जू है, फिर जगह बदली होती है, पानी बदली होती है, मट्टी बदली होती है, तो ये उसके लिए काम करता है। बहुत अच्छी चीज है माशाल्लाह। और क्यूरेक्स भी चलाते हैं हम लोग। जो बाहर से बकरे आते हैं तो उनको क्यूरेक्स भी दी जाती है। बाकी ये तो काला नमक है अपना, ये ट्रे में चलता है, इसको पानी में मिला के भी देते हैं हम लोग कभी कभी, नहीं तो ज्यादातर ये चाटते हैं बकरे। काला नमक है? हाँ, ये काला नमक है। अच्छा, और ये क्या है? और कैल्शियम? यहाँ ये मिक्स वाला है। ओके, ये भी चलता है। ये ब्लॉक है? ब्लॉक है। ये कम यूज करते हैं हम लोग, लेकिन था कभी कभी यूज कर लेते। ओके, अच्छा, मेरे को एक बात बताना शरफ भाई कि दाना, एक नॉर्मल सवाल मेरे मन में है। हाँ भाई। हो सकता है इससे किसी की मदद हो, हमारे दोस्तों की या किसी की भी, ठीक है? दाना खिलाने से बकरों की हाइट रुकती है क्या? बकरों की हाइट तो नहीं उठती भाई, लेकिन उसकी रुकती नहीं है। जो जितना नॉर्मली बकरा जो जाने वाला है, देखो बकरों का क्या है, माँ बाप की नस्ल के ऊपर है। जो नस्ल का आपका बकरा है जैसा, वो हिसाब से वो बढ़ेगा ही। बाकी कुछ बकरे ऐसे हैं जो चर के भी अच्छे हो जाते हैं, कुछ बकरे ऐसे हैं कि जिसको ये सब देने के बाद भी नहीं बनते हैं। ओके, तो उससे कुछ लेना देना नहीं है उससे। हाँ, बकरों की हाइट पे कुछ फर्क पड़ता है क्या? बड़ी होती है बकरे का, यानी बंद है ना, शरीर एकदम मजबूत रहता है। अच्छा, इसमें बहुत सारी प्रोटीन है, तो हिसाब से अगर खाली हरी पत्ती खिला के तो। अच्छा, एक और सवाल मैं ये बोलना चाह रहा, जैसे हम लोग ये मिक्सचर रखे हुए, मिक्सचर की जगह अगर हम लोग कोई भी चीज डायरेक्ट दे, जैसे जौ डायरेक्ट दे, मक्का डायरेक्ट दे, बाजरा डायरेक्ट दे, तो उससे क्या फायदा है लोगों को? उससे ये होता है कि अभी कोई बकरे को देखो, अभी इसमें 5 आइटम है। कोई बकरे को मकाई पसंद है, कोई बकरे को जौ पसंद है, तो आप जब सिंगल आइटम, जब सब मिक्स रहता है तो वो लोग, उसको एक बिरयानी टाइप का होता है। मसालेदार चीज कुछ खाने को मिल जाती है। ऐसा लगे कि हाँ भाई 4-5 आइटम है तो खाता है। ओके, और वो जिस बकरे को मकाई ज्यादा पसंद है तो मकाई के चक्कर में साथ में गेहूं भी खा रहा है, जौ भी खा रहा है। ओके, उसके साथ में बाजरी भी उठा रहा है। अभी ठंडा मौसम है तो बाजरी गर्म रहती है, तो उसके लिए अच्छा रहता है वो। जब ठंडी आती है तो हम लोग बाद में उसको, अभी गर्मी आएगी तो जवारी चालू कर देंगे। अच्छा, हाँ, मेरे को बस यही एक चीज जाननी थी कि बकरों के हाइट पे कुछ फर्क तो नहीं पड़ता है? कुछ फर्क नहीं पड़ता भाई, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि शायद बकरों की हाइट ना रुकती है अगर हम लोग अनाज जल्दी चालू करते हैं या अनाज हम लोग रोज खिलाते हैं। तो भाई ऐसे भी 5 महीने के छोटे बच्चों को तो अनाज देते भी नहीं है ज्यादा, वो 3-4 महीने तक तो बच्चा दूध ही पीता है। अच्छा, हाँ, उसके बाद ही उसको अनाज स्टार्ट होता है। सही, 5 महीने 6 महीने के बाद के बच्चों को आप अनाज दे सकते हो, बिंदास दो। उनकी हाइट वगैरह के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, उनकी हाइट नहीं रुकेगी नहीं। अभी राजस्थान में आप देखोगे ना भाई, तो जौ और हरी पत्ती बस यही चलती है, और कोई दाना नहीं देते। अच्छा, गुड़ के पानी पिलाने से क्या प्रॉब्लम होता है? गुड़ के पानी पिलाने से प्रॉब्लम नहीं है, फायदा ही है। ऐसा होता है कि गुड़ के पानी पिलाने से बकरे फूलते हैं और फिर बाद में जब बकरों का गुड़ नहीं है। गुड़ का पानी कैसा है, मीठा रहता है, उनको पीने में मजा आती है, उनका पेट भी उससे साफ रहता है, उससे खून बनता है गुड़ से।
नहीं, लेकिन ऐसा कभी होता है कि बकरे गुड़ का पानी पी के खूब पानी पीते हैं, हाँ। और फिर जब हम लोग यहाँ पर जब लेकर आते हैं, इस साल 2021 की ईद के टाइम पे बहुत से लोगों के साथ हुआ है कि बकरे यहाँ पर आने के बाद काफी वजन तोड़े हैं। वजन तोड़ने की बात ऐसी है ना समीर भाई, अभी देखो मैं समझो राजस्थान का व्यापारी हूँ, मैंने एक 50 बच्चे तैयार करके रखे और मुझे उसको बेचने हैं। बराबर। तो राजस्थान में कुछ लोग ऐसे हैं ट्रेडर लोग, वो क्या करते हैं, अभी अपन गए वहाँ पर सौदा किए, बकरे का सौदा हो गया, बराबर। अभी सुबह जब काटा करना रहता है तो लोग क्या करते हैं, सुबह 5 बजे 6 बजे बकरों को चारा दे के उसके बाद में वहाँ पर बाकायदा गुड़ का पानी चलता है। कुछ लोग गुड़ का पानी पिलाते हैं, कुछ लोग गेहूं का आटे का या बाजरी के आटे का, सही, उसके अंदर नमक मिक्स करके डाल के वो पानी पिलाते हैं। तो क्या नमकीन लगता है, गुड़ का पानी मीठा लगता है, तो बकरा 1 लीटर की जगह 3-3 लीटर पानी पीता है। उसके बाद में वो काटा करते हैं। तो आज का ट्रेड चला है पूरा किलो के ऊपर, बकरे किलो के हिसाब से, बराबर से किसी को कोई लेना देना नहीं है। सही है। तो किलो के हिसाब में वो लोग क्या, अभी उनको 3 किलो बढ़ के आया तो उनका 1000 रुपया बन गया ना, बराबर है। 50 बकरे लिए तो उसका 50,000 का फायदा हो रहा है। सही है। अगर उसका 25 किलो गुड़ जा रहा है तो उसको क्या फर्क पड़ता है? कुछ नहीं। और वो बकरा जब पानी पी के गाड़ी में चढ़ता है तो जब यहाँ पर अपन उतारते तो सीधा 3 किलो माइनस बताता है, और रास्ते में 2-2.5 किलो दूसरा टूटता है, तो 6-6 किलो कम हो जाता है बकरा। 6-6 किलो भाई बोलते, मैंने तो यार इतना किलो का लिया था, अभी इतना किलो का हो गया। बहुत बढ़िया। हाँ। तो ये ऐसा रहता है। अगर बकरे को ट्रैवलिंग करवाते हो तो उसको खुराक मत दो, पानी मत दो, भूखे पेट चढ़ाओ। और जहाँ भी उतारते हो तो उसको 2-4 घंटा रेस्ट करके उसके बाद में उसको पहला हरी पत्ती दो, कम से कम 2 दिन हरी पत्ती पे रखो उसको। उसके बाद में उसको दाना चालू करो, पानी पिलाओ उसको 4-6 घंटे के बाद में। लोग क्या करते हैं, बकरा लाते ताबड़तोड़, अभी घर पे लेके आए, फार्म पे लेके आए, अगर नहीं पता है अनाज दे दिए, खाना दे दिए, रोटी दे दिए। कुछ तो ऐसे लोग हैं भाई चावल भी दे देते खाने के लिए। अरे बाप रे बाप, पेट फूल जाता है, बीमार होता है, बाद में वही सल्ला मारो। अच्छा, तो ये सारी चीजें है जो ध्यान रखने वाली है। बहुत सारी है भाई। लोग बोलते हैं कि हाँ बकरा पाल रहा है, बकरा पालना भाई इतना आसान नहीं है। उसके पीछे जैसा अपने बच्चे के पीछे मेहनत लगती है ना, उतनी ही मेहनत बकरों के पीछे भी लगती है। सही है। और एक और सवाल था, अगर हम लोग जैसे गुड़ का पानी हम लोग नहीं पिलाए बकरों को पूरा साल, नहीं पड़ता, बंद ही रख दे। हाँ, कुछ नहीं, ठंडी में देना चाहिए, लेकिन गुड़ ठंडी के टाइम गुड़ देना चाहिए, उससे गर्माहट रहती है बकरों के अंदर। और अगर नहीं देते हैं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, बकरा लिमिटेड पानी खींचेगा। हिसाब से समीर भाई देखो, बड़ी बात करके कुछ मतलब नहीं है। हम लोग 78 से बकरे का पालन कर रहे हैं, 78 से, मेरे अब्बा के टाइम से, और देसी ब्रीड के ऊपर ही अपना पूरा कामकाज था, अल्हम्दुलिल्लाह। ये जितनी भी आइटम है ये सब साइड कर देते हैं। सिर्फ ये 2 पे तुमने बकरे पाले? ये 2 के ऊपर हम लोगों ने 35 साल निकाला है। ये 2 आइटम के ऊपर? 2 आइटम के ऊपर। मतलब जब जमाने में आपकी अपना जब फार्म खुल रहा था, आपके वालिद ने बताया था कि 300 रुपए की बकरी खरीदे। बकरी से स्टार्ट हुआ था अपना कारोबार, और शौक के तरीके से स्टार्ट हुआ था। हमने कभी बकरे बेचे नहीं। हाँ, शौक में अगर कुछ पसंद आ गया तो ले लिया, लेकिन हमने कभी बकरा बेचा नहीं। ओके। सिर्फ हकीका, कुर्बानी, नियाज यही की है, शादी ब्याह। आज भी आपके पास 10 साल पुरानी बकरी है जो हम लोग ने बकरे को वीडियो में दिखा है। हाँ, अभी जो ब्रीड हुई है कोटा से। हाँ, 10 साल पुरानी बकरी है, बहुत रेयर होता है, ऐसा देखने को नहीं मिलता है। तो वो जमाने से आप ये कारोबार में हो। चीज हमने कभी हमारे साइन के फार्म पे हमने यूज नहीं की, आज भी नहीं करते। आज भी नहीं करते। 8-10 बकरे वहाँ भी है अब्बा के पास। मैं ये सब खिलाता हूँ पिलाता हूँ तो बोलते बेटा ये सब कुछ नहीं, जो है वो यही है, उसको टाइम पे दाना दो। असली गिजा उनकी यही है, ये टाइम पे मिल जाए बस हो गया। बकरों को आप खुला छोड़ो। एग्जैक्टली, अगर वो घूमते रहेंगे उनका डाइजेशन वैसे ही अच्छा रहेगा, और वो ऐसे ही खाते पीते रहेंगे। के लिए अपन दुनिया भर की दवा पिलाते, हम लोग नीम का पत्ता खिलाते थे आज तक। नीम की पत्ती है वो तोड़ के बांध देते थे, वो 10-12 बकरे 15 बकरे वही खाते, उससे उनका डाइजेशन भी हो जाता है, डिवर्मिंग भी हो जाती है। ओके, ऐसा है। और पक जाता है, एफएमडी होती थी। संदीप भाई, बोरिक पाउडर, राई का तेल, यही सबसे हमने कभी इंजेक्शन यूज नहीं किया आज तक, कभी नहीं। लाओ, तुमने क्या डाले? डायरेक्ट पब्लिक को सरप्राइज दिखाएंगे ना कि ये चली फीड में। अपना तो ऐसे ही रहता है बॉस, ये दिखाने का नहीं है, टाइम हो गया ना भाई, दिखाने का नहीं है। देखो ये नहीं, वो तो चाहिए अंदर वो लोग डाल रहे हैं, मतलब लोग क्या बोलेंगे, प्लेट में सजा दिया है, तो ये हम लोग ने, मैंने ना अपन दिखाते हैं उसमें, मैंने डायरेक्ट, मैंने वीडियो में भी दिखाया। मतलब तुम्हारे से ज्यादा मेरा फोकस इधर पे था। लोगों ने नोटिस किया होगा कि ये बाकायदा कटोरी से डाल रहे। ये देखिए इनका फीडिंग टाइम चालू है, और ये मेरा सबसे फेवरेट मोमेंट है
जिस टाइम पे बकरों का सर बाहर निकला होता है ये लोग खाते होते हैं। ये देखिए कोई भी ऐसा नहीं दिखेगा कि नहीं खा रहा है। ये देखिए सारे बकरे खा रहे हैं। ये देखिए दाने वो है और हरी पत्ती है सबको। अच्छा हरी पत्ती और दाना मिक्स करके डालते हैं। बोला वीडियो में कि भाई दाना हरी पत्ती दोनों साथ में देता हूँ। अच्छा हाँ, तो वैसे ही इधर पे दिया ये खा के खत्म होगा, इनको 8:30 बजे पानी दिया जाएगा। ओके। पानी देने के बाद में अगर किसी की ट्रे में कम है माल तो उसमें हरी पत्ती डाल के छोड़ देंगे सुबह तक के लिए। टोटल बकरे आप देख रहे हो खा रहे हैं माशाल्लाह, सारे बकरे। ये बकरा FMD में आया अपने पास। हाँ इसका आपने उस दिन 4 दिन हुआ आके। इसकी हालत इतनी खराब थी कि मैंने देखा, उठ भी नहीं पा रहा। पर्सनल में वीडियो भेजे थे, देख रहे हो कि देखो बकरा वही फीड चल रही है, बकरा खा रहा है। ये जो पोजीशन पे आया था मैंने इसका पर्सनल वीडियो देखा है। पेटी वेटी सब अंदर घुसी हुई थी, बहुत बुरी हालत थी। अल्लाह माफ करे, बहुत बुरा हाल था इसका। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह इसको हयाती दे। बहुत अच्छा बकरा है माशाल्लाह। ये सारे बकरे ये बाहर कैसे आ गया? ये इसको भी थोड़ा जख्म है। अच्छा इसलिए इसको अंदर मिट्टी लगे नहीं करके। ओके। माशाल्लाह ये देखे सारे बाड़े। अभी अपने पास कितने बाड़े खाली है? अभी अपने पास 6 है भाई। 6 बकरों की पलाई आ जाएगी तो बाड़े पूरे, ये केजेस पूरे फुल हो जाएंगे। अपने पास अभी 12 बचे हैं। बाड़ा मतलब बड़े वाले केज अपने पास 12 है और बाड़े अपने पास 6 खाली है। बाड़ों का रेंट पे अगर किसी को चाहिए तो 12,000 रुपये ये कोट कर रहे हैं और डिपॉजिट है 20,000 रुपये। उसमें लाइट पानी इनका रहेगा, पानी और लेबर अपना रहेगा। दाना आपका रहेगा, अनाज दाना रखने की जगह मिलेगी अपने मिलेगी। सही, दाना रखने की जगह मिलेगी उनको और दवाई वगैरह उनकी रहेगी। दवाई उनकी, लेबर इनका रहेगा और पानी और लाइट का बिल होता है। कुछ होता है छोटी मोटा कुछ ऐसा है तो मैं खुद भी करता हूँ, दवा दारू वो सब मैं करूँगा। बाय चांस अगर कुछ बड़ा प्रॉब्लम आता है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा। डॉक्टर भी अवेलेबल है, होते हैं यहाँ पे, आते रहते हैं बकरे का चेकअप करने के लिए यहाँ पर। तो वो उसका भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर केस ऐसा क्रिटिकल लगता है तो अशरफ भाई केस वो डॉक्टर को बुलवा लेते हैं। खराब नहीं आया था लेकिन अल्लाह के करम से अपने हाथ अगर वो वीडियो मेरे पास होगा ना तो ये बकरे का। लेकिन क्या होता है ना, यूट्यूब की गाइडलाइन है जो हम लोग नहीं दिखा सकते। नहीं, तो वो वजह से मैं नहीं दिखा सकता। लेकिन ये बकरे की ड्रेसिंग में आपने मेरे को व्हाट्सएप पे भेजा था तो मैंने देखा था और मुझे बहुत लगा था कि बकरा बेचारा बहुत तकलीफ में है। लिया था लेकिन शौक की चीज दिखी रही है कि इतनी गुलाबी है माशाल्लाह। देखो ना क्या है, अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं सही हो जाएगा इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। लोगों से अपील करेंगे इसके लिए दुआ करें कि वो जल्द से जल्द सही हो जाए। और जहाँ पर भी जिस फार्म पे भी बीमारी आई है अल्लाह से दुआ है कि सब जगह से जल्दी बीमारी खत्म हो, सीजन चालू हो, धमाल मचे। एक बकरा ये भी है ना, दिखा दो भाई। ये भी बहुत अच्छा बकरा है, लेकिन कुर्बानी के लिए आया था। हाँ, लेकिन रास्ते में सिंग तोड़ लिया था। बहुत एग्रेसिव था उस टाइम पे, तोड़ लिया था सिंह। बकरा बहुत अच्छा। अरे वाह क्या बात है, करौली कोटा है, क्या बात है। 70 kg पे है अभी। ओके, देना है क्या ये? हाँ ये देना है, किसको हकीकी के लिए चाहिए या कुछ चाहिए तो। क्या रेट कोट कर रहे हैं? ये दे दूंगा भाई 300 रुपए केजी से। 300 रुपए किलो? हाँ अरे वाह क्या बात है, सही है। अच्छा मेरे घर में एक बकरा गया, जरा दिखा दो लाइव वीडियो में। चलो लोगों को वो भी दिखा देंगे कि भाई MSQ के बकरे भी है। हाँ हम खुद भी अपने बकरे रखते हैं भाई फार्म पर ताकि कोई बोल नहीं सकता है। मैंने अपने से 2 बकरे ईद पे लिए थे। अरे वाह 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 क्या रिजल्ट था भाई। तैयार हो गए भाई 20 दिन में 10 किलो गेन किए थे इन्होंने, 20 दिन में माशाल्लाह। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी। फीड अलग से चली थी अच्छा स्पेशल पलाई। क्या बोल रहे हैं लेकिन मुझसे पलाई भी नहीं लिए थे, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मेरे से 1 रुपया भी इन्होंने पलाई का नहीं लिया। और सुनो दूसरी बात और कि लोगों को बता दूं कि वो बकरा मुझे होम डिलीवरी मिला 25,300 रुपये बकरा घर पे विद 20 दिन की पलाई फ्री, 10 kg प्लस तो माशाल्लाह ये अपना व्यवहार है, नहीं अपने साथ में इनका गुडविल इतना अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है। ये अपने समीर भाई का बकरा जो है ना भाई, हाँ मेरे ख्याल से मैं अंदर से उसको बताता हूं। ये वाला है। हाँ। मैं ये समझ रहा था। नहीं वो कोहिनूर है, इसका नाम कोहिनूर है। दानियल भाई, चलो दानियल भाई के भी है 4-5 बकरे हैं। सर इधर आ, ये साइड है, ये साइड। वाह क्या बात है, बहुत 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 बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये देखिए ये भाई हमारा बकरा है 2022 के लिए इंशाल्लाह। बाबर है, बाबर। क्या नाम है इसका? बब्बर। बब्बर क्या बात है। ये अपने पास ही है, 2.5 महीने से अपने पास ही है। अपने पास ही था, हम लोग ने यहाँ से खरीदा और यहीं पर पलाई पे रख दिया। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, बहुत अच्छा है। सबको है ना भाई जो की वो चली है दवाई। ओके
सबको मारी गई है? सबको और आज सब वाड़े भी पूरे साफ हो गए। हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह, भी पूरी सब दिखवा दिया। सही है। तो ये जो बाड़े हैं ये अवेलेबल है रेंट पे देने के लिए। चल अपन इसी तरफ से आउटसाइड एग्जिट करते हैं। इनको रेंट पे देना है, 12,000 रुपये इसका भाड़ा वो कोट कर रहे हैं अशरफ भाई, और 20,000 रुपये डिपॉजिट ये कोट कर रहे हैं। ये सारे भाड़े अभी भाड़े पे देने हैं, लेबर इनका, लाइट और पानी इनका, ठीक है, और दवा वगैरह आपकी, बकरे क्योंकि आपके हैं, ठीक है। ये देखिए ये सारे बाड़े अच्छे खासे बड़े बड़े बाड़े हैं। अगर चाहे तो खस्सी बकरे इसमें 30-35 बकरे आ जाएंगे। 25 बकरे तो एकदम सुकून से आ जाएंगे। बाकी तो फिर उससे ज़्यादा भी रख सकते हैं। पायलट भी डलवा दिया उस सब में भाई। माशाल्लाह। ये फार्म सिर्फ 6 ही महीने हुए हैं खुल के, और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी। समीर भाई आप जैसे लोगों की दुआ है भाई, अल्हम्दुलिल्लाह जो इतने कम टाइम पे इतने बकरे अपने पास आए, इतने बकरे अपन ने बेचे, बस आप लोगों की दुआ है, अपने लोगों की मेहनत है, अल्हम्दुलिल्लाह, माँ बाप की दुआ है, बस बढ़िया बढ़िया दुआएं रहना चाहिए लोगों की, और साथ में मिलके काम करेंगे तो ही काम होता है। मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगा अशरफ भाई, एडवाइस से काम नहीं होता है। सही बात है। जैसे आपको एडवाइस बहुत मिल रहे हैं, बहुत एडवाइस से काम नहीं होता। तो इतनी मिलती है कि सुबह से जितने पलाई के और इसके लिए फोन नहीं आते, उससे एडवाइस के लिए फोन। ग्राउंड लेवल पे काम करो, उतरो, मिलो, काम करो। अभी आप कभी भी आते हो, देखते हो भाई कि मैं आपको ऐसा नहीं दिखूंगा कि बैठा है, ऐसा नहीं। हम लोग मेरा काम चालू रहता है। मेरे को तो सीधी से मैं आपको ये बोलना चाहूंगा ना, अगर मुझे नहीं पसंद है ये फार्म तो मेरा बकरा यहाँ क्यों है? बात खत्म। बात खत्म ही हो जाती है, सीधी सी बात है। एक बकरा है, 2 कुर्बानी के लिए गए, अल्हम्दुलिल्लाह। और भी 2 मेरा इतना शॉर्ट टाइम पर आपके साथ रिलेशन बना, 6 महीने का रिलेशन है। 6 महीना भी नहीं, फार्म खुल के 6 महीना हुआ, उस 3-3.5 महीने में मेरे यहाँ पे आपके 3 बकरे गए। एक तो है, 2 कुर्बानी हो गई। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये रिलेशन इंशाल्लाह बहुत बढ़िया। तो हमारा बोलने का मतलब है कि भाई, मैं एक बात और बोलूँगा समीर भाई, जैसे कि समझो अभी अपन ने सब अच्छी बात बताए फार्म की, हाँ, कि भाई ऐसा है वैसा है, मैं खिला रहा हूँ, मैं वो खिला रहा हूँ, उसका वजन बढ़ गया। तो हर एक चीज के 2 पहलू होते हैं, कुछ अच्छा भी होता है, कुछ बुरा भी होता है। तो कुछ ऐसा भी हुआ है अपने इधर, एक बकरे की मोर्टेलिटी पहले भी हुई थी, एक बकरे की मोर्टेलिटी अभी बीच में भी हुई है, और वो बकरा तो ऐसा मरा है कि भाई उसका कुछ बोल ही नहीं सकते। रात में एकदम अच्छा था, फर्स्ट क्लास था, और सुबह अचानक से 1-1.5 घंटे के अंदर ही उसके मुंह पे छाले आए, और वो उसका पेट फूल गया, उसने मौका ही नहीं दिया अपने। अच्छा, लास्ट टाइम हम लोग ने एक वीडियो बनाया था जो बकरा पीपीआर से रिकवरी हुआ था, वो और सही हुआ? वो ठीक है, यानी चल रहा है ना, मतलब इम्प्रूवमेंट धीरे धीरे हो ही रहा है, धीरे धीरे दे रहा है। सही है। तो ये तो अच्छा बकरा मर गया भाई। ओके, वो ऐसा बीमार नहीं था, कुछ नहीं। उसके ऑनर से 2 दिन पहले बात हुई, उनको वीडियो भेजा गया, एक दिन रात में भी वीडियो भेजा उनको, और सुबह 11 बजे से फिर उसकी तबीयत खराब हुई। और अपनी घर की भी 1-2 बकरियां थी, वो भी मरी है देसी में से। अच्छा, हाँ, तो ये होता है। हाँ, ये अपने आप ही होता है। सीजन चल रहा है ना समीर भाई, के कुछ बोल नहीं सकते। अभी मेरा खुद का भरोसा नहीं है, तो मैं जानवरों को क्या, हम लोग सिर्फ यहाँ पे बकरों की टेक केयरिंग के लिए है, बकरे संभालने के लिए, बकरों को सही टाइम पे खाना पीना खिलाने के लिए। अपन 100% उसके पीछे देते, अपने नहीं समझ में आता है, अपने 2-3 फार्म वाले अपने पहचान के कांटेक्ट कर लेते, दोस्त है, उनसे मैं कांटेक्ट करता हूँ, उनसे राय मशवरा करता हूँ। सही है भाई, मैं ये चीज इसको चला रहा था, लेकिन इसको फायदा नहीं हो रहा, क्या करूँ? बहुत बढ़िया। उनसे नहीं समझ में आया, फिर डॉक्टर से करता हूँ, लेकिन बकरों को छोड़ता नहीं हूं कि भाई मर रहा है, मरने दो। सही है, बहुत बढ़िया। हो सके उतना पूरी कोशिश रहती है अपनी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ऐसे ही कोशिश इंशाल्लाह 2022 में भी रहेगी, इंशाल्लाह, है ना। बकरों को हम लोग सिर्फ संभालेंगे, अच्छी तरह से खिलाएंगे पिलाएंगे। जब बकरे खुश रहेंगे, ऑटोमेटिक उनका वजन बढ़ जाएगा, वो खुद अच्छे खासे दिख कर आएंगे, ठीक है। और मेरा खुद का भी बकरा यहाँ पर है 1 साल के लिए, तो मैं खुद आपको दिखाऊंगा कि मेरे बकरे का क्या रिस्पॉन्स है, क्या ग्रोथ है। ये बहुत बड़ी बात है। अब लोग इस पे क्या बोलने वाले, मेरे को मेरा बकरा शायद फ्री पलाई पर होगा, ये होगा नहीं है, हमको किसी को नहीं क्लियर नहीं करने गए। बकरा फ्री पलाई का नहीं है, ये बकरे की पलाई पूरी मैं बोल देता हूँ 6 महीने की इसकी पलाई मुझे एडवांस में आ गई है। अरे बाप रे बाप, ये भी भूल गया। और 6 महीने की पलाई बाकी है, वो जो मेरे वीडियो बनेंगे ना भाई, उसमें कट होते जाएगा। ठीक है, तो गाइज मिलते हैं आपसे। मैं वीडियो क्लोज करता हूँ, काफ़ी लंबा वीडियो बन गया, ठीक है। तो गाइज मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में, जब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।